बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, यू आर वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज के वीडियो में डिस्कस करते हैं कैनाल पटवारी इरिगेशन डिपार्टमेंट के अंदर तमाम रीजन्स का जो है वो तमाम सर्कल जितने भी थे उनका रिटन टेस्ट का जो रिजल्ट है वो अपलोड कर दिया गया है। इनमें 3 रीजन जो थे वो जैसा कि मेलसी कनाल सर्कल और फैसलाबाद ईस्ट कनाल सर्कल, जिनका रिजल्ट जो है वो अभी तक नहीं अपलोड हुआ, और तीसरा एक रीजन है जिनका रिजल्ट अभी तक अपलोड नहीं हुआ। तो इंशाल्लाह बहुत जल्द इनका भी रिजल्ट अपलोड कर दिया जाएगा, 1-2 दिनों के अंदर। बाकी जितने भी रीजन्स थे उनका रिजल्ट अपलोड कर दिया गया है। उनके अंदर जिन कैंडिडेट्स के नाम आया है उन्होंने आगे जो है वो टाइपिंग की तैयारी किस तरह करनी है, या उनका डीएमसी कब तक शो कर दी जाएगी, डिटेल मार्कशीट कब तक जो है वो अपलोड कर दी जाएगी। तमाम जितने भी सर्कल्स हैं इनकी डीएमसी जो है वो जब तक तमाम जितने भी सर्कल से उनका रिजल्ट नहीं आएगा तब तक इनकी डीएमसी जो है वो इनकी पीपीएससी की ऑफिशियली वेबसाइट पर जो है वो शो नहीं की जाएगी। और उसके साथ देखते हैं इनके जो आपने टाइपिंग की तैयारी किस तरह से करनी है, और इनका जो कैनाल पटवारी का जॉब रिसेप्शन कैसा है, आज की वीडियो में कंप्लीट डिटेल के साथ देखेंगे। इससे पहले अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को जरूर प्रेस कर लें। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। सबसे पहले देखें कैनाल पटवारी के लिए आपकी जो टाइपिंग मांगी गई है वो 40 वर्ड पर मिनट है। 40 वर्ड पर मिनट के लिहाज से जिस कैंडिडेट्स की 40 वर्ड टाइपिंग स्पीड वहाँ पर निकलेगी, जो कि आपका जहाँ पे टाइपिंग टेस्ट होगा, तो उसी कैंडिडेट्स को जो है वो पास तस्वर किया जाएगा। 40 वर्ड पर मिनट से 1 वर्ड पर मिनट भी कम हुआ तो आपकी जो है वो टाइपिंग स्पीड जो है वो टाइपिंग टेस्ट को जो है वो फेल तस्वर किया जाएगा। इसलिए आपने अपनी टाइपिंग स्पीड जो है वो बहुत ज़्यादा रखनी है। आप जो है वो घर पे अपनी प्रैक्टिस जो है वो कर रहे हैं तो इसमें, यहाँ किसी इंस्टीट्यूट पे कर रहे हैं तो इसमें आपने जो कम से कम आपकी टाइपिंग स्पीड जो है वो अपने 60 वर्ड पर मिनट रखनी है। जब आप 60 वर्ड पर मिनट या 70 वर्ड तक रखेंगे तो आपकी जो टाइपिंग टेस्ट जब होगा तो वहाँ पे आपको डिप्रेशन भी होता है, इसके साथ टेंशन भी होती है। बंदे वहाँ पे कीबोर्ड जो है वो अनसीन पैरा होता है, और उसके साथ कीबोर्ड भी आप वो इस्तेमाल नहीं कर सकते जो आपके हाथ पे लगा होता है या जिस पर आप प्रैक्टिस कर रहे होते हैं। तो इसलिए आपकी टाइपिंग स्पीड का बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ जाता है। मिनिमम 10 से 15 वर्ड तो हर कैंडिडेट्स का होता ही है कि 10 से 15 वर्ड का फ़र्क जो है वो लाजमी हर कैंडिडेट्स का आता है। तो इसलिए आपने जो है वो कम से कम अपनी टाइपिंग स्पीड जो है वो 60 वर्ड पर मिनट रखनी है अनसीन पैरा पे, क्योंकि अनसीन पैराग्राफ होंगे तो आपने ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस जो है वो अनसीन पैराग्राफ पे करेंगे तो आपकी 40 वर्ड टाइपिंग स्पीड निकल आएगी। अब इसके बाद देखें आपका टाइपिंग टेस्ट कब होगा। टाइपिंग टेस्ट जो है वो फरवरी के लास्ट में शुरू होंगे इंशाल्लाह। 1 मंथ आपके पास पूरा जो है वो 1 मंथ का टाइम है। इंशाल्लाह आपको 1 मंथ का टाइम दिया जाएगा। रिजल्ट आने के बाद 1 मंथ का टाइम तमाम कैंडिडेट्स को दिया जाता है टाइपिंग टेस्ट का। तो जितने भी कैंडिडेट्स हैं वो टाइपिंग टेस्ट की जो है वो तैयारी शुरू कर दें। उसके बाद बात करते हैं फाइनल मेरिट के बारे में कि फाइनल मेरिट कितना बन सकता है। फाइनल मेरिट के अंदर वही कैंडिडेट्स जो है वो सिलेक्ट होंगे फाइनल मेरिट के अंदर जिन कैंडिडेट्स की टाइपिंग ज़्यादा से ज़्यादा होगी। रिटन टेस्ट के अंदर मार्क्स जितने भी आपके हों, चाहे वो 75 हों या 80 तक भी हों, तो फाइनल मेरिट के अंदर तब तक फ़ायदा देंगे जब तक आपकी टाइपिंग टेस्ट पास होगा। अगर आपका टाइपिंग टेस्ट पास नहीं है या टाइपिंग के अंदर आपका ज़्यादा टाइपिंग नहीं है तो इसलिए आप फेल ही तस्वर होंगे जब तक आपका टाइपिंग टेस्ट नहीं पास होगा। यहाँ एक कॉमन क्वेश्चन है कैंडिडेट्स ने किया कि मेरे सर 80 मार्क्स जो हैं वो बन रहे हैं इसके अंदर पीपीएससी के अंदर कैनाल पटवारी के अंदर, क्या मुझे जो है वो टाइपिंग टेस्ट के अंदर कोई रायत दी जाएगी? बिल्कुल उसको किसी किस्म की कोई रायत नहीं दी जाएगी जब तक वो अपना टाइपिंग टेस्ट जो है वो अच्छे तरीके से नहीं पास कर पाता। तो आपका तमाम तरह का जो है वो इसके साथ आपका टाइपिंग टेस्ट के नंबर होंगे, इसके साथ आपके जो है वो स्क्रीनिंग टेस्ट जो होगा इसके साथ नंबर शामिल होंगे। तमाम नंबर्स को मिला के ही आपका जो है फाइनल मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी। अब इसके बाद कॉमन क्वेश्चन है कि स्क्रीनिंग टेस्ट जो आपका हुआ है उसके अंदर कितना मेरिट ठहरा है। उसके अंदर कम से कम जो मेरिट है वो आपका 45 से लेकर 55 के दरमियान जो है वो मेरिट ठहरा है। कुछ रीजन्स जो हैं वो जिनका 50 से अबव है, कुछ रीजन्स ऐसे हैं जिनके अंदर जो है वो 50 से भी बिलो मेरिट जो है वो रुका है। अब देखिए मैं आपको एक सबूत दिखाता हूँ। मेरी टाइपिंग स्पीड जो है वो 60 वर्ड पर मिनट है। मैंने एक वीडियोस भी जो है वो इसके ऊपर कंप्लीट टाइपिंग टेस्ट की तैयारी के ऊपर बनाई हुई है। तो इसी चैनल के ऊपर आपको अगर देखें तो इस चैनल के ऊपर आपको एक कंप्लीट वीडियो मिलेगी कि आपने टाइपिंग स्पीड किस तरह से बढ़ानी है, या टाइपिंग स्पीड के अंदर कौन सी गलतियाँ आप कर रहे होते हैं जिसकी वजह से आपकी टाइपिंग स्पीड नहीं बन रही होती। तो मैंने इसके ऊपर कंप्लीट वीडियो जो है वो बनाई हुई है, आप देख सकते हैं कि आपने टाइपिंग स्पीड किस तरह से प्रैक्टिस करनी है या किस तरह से आपने इसकी तैयारी करनी है ताकि आप जो है वो इसके टाइपिंग टेस्ट को पास कर सकें। टाइपिंग टेस्ट के अंदर आपने कुछ एहतियाती तदाबीर भी देखनी है। एहतियाती तदाबीर के अंदर ये है कि आप जो है वो रोज़ाना जो है वो डिफरेंट एक ही कीबोर्ड से प्रैक्टिस ना करें। आप 1-2 कीबोर्ड जो है वो आपके पास होने चाहिए जिसके ज़रिए आप जो है वो प्रैक्टिस कर सकें। वहाँ पे जो आपको कीबोर्ड इस्तेमाल किया जाता है वो डेल का कीबोर्ड होता है जिसके ज़रिए जहाँ पे आपकी टाइपिंग जो है वो ली जाती है। तो टाइपिंग के अंदर आपने मुख्तलिफ पैराग्राफ्स जिनके ऊपर प्रैक्टिस करनी है, और दिन में कम से कम आप अगर
अगर कोई बिगनिंग लेवल पे ऊपर है, कम से कम आप 9 घंटे प्रैक्टिस करें। 9 घंटे कम से कम, ये 9 घंटे बहुत ज़्यादा है। अगर आप ये कर पाते हैं तो 1 माह के अंदर आप रिकमेंड हो सकते हैं। अब इसके बाद देखें केनाल पटवारी का जॉब डिस्क्रिप्शन, कि केनाल पटवारी का जॉब डिस्क्रिप्शन क्या होगा। तो इसमें देखिए एक नहरी पटवारी की मुलाजमत की तफसील, जिसमें आपका इरीगेशन डिपार्टमेंट है, तो आपके अहम फ़राइज़ और जो है वो 14 अहम फ़राइज़ हैं जिनको आपने जो है वो देखना है। तो इसमें सबसे पहले आपके पास जो होता है वो आपने कब्ज़ा करने वाले रिकॉर्ड की तैयारी या उसको अपडेट करना होता है। तो इसमें दूसरे नंबर पर जो है वो आपकी सप्लाई की कमी या आफत की सूरत में माफ़ी का अमल जो है वो उसकी सूरत हाल को भी देखना होता है। तो इसमें तीसरा नंबर पर आपका जो काम होता है बयाना की वसूली करनी होती है, जो कि आप इसकी लिस्ट जो है वो जैसे कि नंबरदार को देते हैं, नंबरदार इसकी बयाना की वसूली करवा के आपको जो है वो देता है, ताकि आप आगे जो है वो डिपार्टमेंट को इसको देते हैं। तो इसमें पानी का इस्तेमाल, इसकी पानी के इस्तेमाल की लिस्टें भी बनाई थी, किस मतलब कि किन एकड़्स को पानी जो है वो ज़्यादा देना है या किन एकड़्स को पानी जो है वो कम देना है, इनकी तमाम तफसील भी आपने बनानी होती है। चौथे नंबर पर देखें पानी की शरह के ई बिलों की तैयारी, ये भी आपने करनी होती है। काबजीन के तवान भी आपने देखने होते हैं। तो गाँव वार तखशीसी बयान यहाँ पे इसके साथ ये खतूनी तैयार करते हैं, ये भी खतूनी भी आप तैयार करेंगे। तो पाँचवें नंबर पर देखें पानी के शरह की ई बिलों की तकसीम और पानी की शरह की वसूली भी देखनी है। छठे नंबर पर देखें खसूसी चार्जेस के बयान की तैयारी का मुतालबा करना होता है, और उसके मुकदमात जितने भी जो बनते हैं, तावान बनते हैं, वो आपने लेने होते हैं। सातवें नंबर पर देखें पानी की शरह पर कब्जे करने वाले या फसल के हिसाब से बकाया जात की तैयारी भी आपने करनी होती है। और आठवें नंबर पर देखें पानी के ज़िया और गैर मुजाज आबपाशी का मामला भी केनाल पटवारी के ज़िम्मे होता है। छठे नंबर पर देखें कुछ दफ़ात हैं जिसमें A68 और B20 और B20 दफ़ात जितनी भी हैं, इनके तहत मकामात की तैयारी भी करनी होती है, या कोई किसी किस्म का पानी चोरी का केस जो है वो आपने इख्तियार करके जितना भी है वो डिपार्टमेंट को देना होता है। तो केनाल एंड ड्रेनेज एक्ट A32 चकबंदी और वाराबंदी भी इसके फ़राइज़ के अंदर शामिल है। 10 नोट और समन की खिदमत, 10वें नंबर पर जो है वो नोटिस जो है वो जारी करने होते हैं, और समन की खिदमत में ये तमाम जो है वो काम होते हैं। 11वें नंबर पर देखें दफातर और अदालतों में हाज़िरी, ये भी केनाल पटवारी के ज़िम्मे होता है। केनाल पटवारी एक अच्छा रैंक है और उसके लिए जो है वो आपकी बहुत ज़्यादा लमसम पे जो है वो भी आपकी ज़बरदस्त है। तो इसमें 12वें नंबर पर देखा जाए तो मंजूर शुदा सालाना चेक के लिए बयान की तैयारी भी आपने करनी होती है। और बगात और मछली के फार्म, इनमें जो है वो जैसा कि पानी डबल होता है, तो ये भी आपने देखना होता है। रिकॉर्ड की देखभाल, लाल किताब और रोज़नामचा और नक्शा नंबर 7, ये भी आपने तमाम जितना भी काम है ये आपने देखना होता है। 14वें नंबर पर देखें समाजी मुतहरककारी और काश्तकारी के हौसला अफजाई और खुद मुख्तार काम भी आपने करना होता है। ये जितने भी 14 अहम फ़राइज़ थे जो मैंने आपको बताया, ये आपके लिए ज़रूरी थे कि ये काम है जो आपको केनाल पटवारी एज आ नहरी पटवारी जो है वो जाके आपको करने होते हैं। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के ऊपर क्लिक करके आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। मजीद जॉब्स की अपडेट के लिए इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।